देखिए दोस्तों, अगर आपको सभी सभी खेलना है तो ऐसे खेलिए। मैंने हैक किया है इसलिए इसका फुल अनलिमिटेड दिखाएगा। तो हम इस गेम को खेलना शुरू करते हैं। देखिए देखिए, अगर आप इस वर्ड हंट को पूरा कर देंगे तो आपको एक बॉक्स मिलेगा जिसमें से आपको अवार्ड मिलेगा। देखिए मेरा वर्ड कंप्लीट हो चुका है, इसलिए मुझे ऊपर सिग्नल दिखा था। तो दोस्तों, आपने देखा कि मैंने इस गेम को कैसे खेला, तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।